बटुक को देखा? कहाँ हो बटुक? अरे सुनो, हेयर कट कराने कोई मत आना हमारे बटुक के पास। कौन खेलेगा डॉल से? कौन खेलेगा? कौन खेलेगा? ये डॉल किसकी है? डॉल किसकी है? चीकू तुम्हारी तो नहीं है ये डॉल। चीकू तुम्हारी तो नहीं है ये डॉल। है तुम्हारी? बट्टू ये लो, तुम्हारी डॉल है क्या ये? लाई थी मम्मी, क्या लाई थी तुम्हारे लिए? कल कल मम्मी क्या लाई थी? ये लो। अरे लो ना, अरे लो बटू, लो बटू, लो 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 बटू, डॉली बटू लो। बटूक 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 को देखा? कहाँ हो? अरे घर के अंदर चला गया ये तो। बटूक बटूक लो ना, डॉल आई, डॉल मम्मी लाई तुम्हारे लिए डॉल। लो लो अपनी डॉल ले लो, डॉल से खेलना। उसको टकली करेंगे? टकली नहीं करेंगे डॉल को, टकली नहीं करेगा बट्टू, डॉल को टकली नहीं करेगा, टकली नहीं करेगा। आज मूड नहीं है, वो डॉल से नहीं खेलेगा। बट्टू डॉल टकली कर दो। बटूटी, अरे बटूटी भैया जी, बटूटी, अरे बटूटी, मैं आई हूँ, मैं आई हूँ, मुझे गंजा कर दो, बाल कटवाना है मेरे को, हेयर कट कर दो। पुंगी बज रही है। ये लो ना, डॉल दी तुमको। बटू डॉल में खेल, बटू लो, उई बटू खेलो ना डॉल से। बटूटी लो, मम्मी लाई है डॉल, कितनी सुंदर डॉल लाई है मम्मी बटू के लिए। पीकू को दे दे, पीकू तुम ले लो, पीकू आई है, लो पीकू तुम ले लो, भैया नहीं खेल रहा, तुम खेल लो, लो पीकू ले लो, लो बट पीकू। बोलने वाली औरतें पसंद नहीं है बट्टू को। ये बोल क्यों रही है? लो बट्टू, अब नहीं बोलेगी वो, ले लो ना। बट्टू की डाली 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 डाली, पीकू आई, बट्टू डाली डाली आई, डाली से खेल लो ना बट्टू, नहीं खेलोगे? नहीं खेलोगे डॉली से? देखो कितनी क्यूट डॉली आई है तुम्हारे पास, कितने सारे बाल है, उसको टकला भी तो करना पड़ेगा। नहीं करोगे टकला उसको? बेचारी बोल रही थी मुझे गंजा होना है तो मैं बटुक के लिए ले आई, उसको टकला होने का मूड है। लो करो, गंजू करो, गंजू गंजू डॉल बनाओ, टकलू डॉल। नहीं खेलोगे? डॉल को गंजा करेगा बट्टू। ये गंजी हो गई। हो गया 2 मिनट में खेला ना, अभी तो टकली नहीं हुई हो।
हेयर कट कराने आई थी वो, तुमने मुंडा ही गायब कर दिया उसका। बेचारी सोच रही थी हेयर कट करा लूंगी, बेचारी की गर्दन अलग करके रख दी। यही तो चाह रही थी वो। ज्यादा नहीं करना, तुमको वैसे टकला कर देगा, गुस्सा आया बटू को तो। तमीज में रहना बिल्कुल, तुमको भी टकला कर देगा बटू। बेचारी डॉल आधी गंजी। ये क्या हो गया? डॉल का पोस्टमार्टम हो गया। आप कुछ बचा ही नहीं गंजा करने के लिए। ज्यादा तमीज में रहो, नहीं ऐसी टकला कर देगा तुमको भी। बट को गुस्सा आया तो गंजा कर देगा तुमको। बट्टू को डॉली दे दो। नीचे की बॉडी लेके जा रही है बहाने से। अब सिर लेके जाएगी नहीं तो। बोल रहा मेरी है। अभी पूरा टकला नहीं किया, फीस कैसे मिलेगी पूरी? गंजा होने आई थी लेकिन उसने तो सिर ही निकाल दी। बतूदी बतूदी। उधर खेल चलने लगा। ये क्या किया? पूरी गंजी करना उसको अच्छे से, तुमने हेयर कट नहीं करके दिया बेचारी को फिनिशिंग के साथ। कितनी कस के गाल खींचती है ये इसके। आई ये चाल खेली जा रही है तुम्हारी डॉल लेने के लिए बट्टू। अच्छा लगा, आज भजन चल रहा है भाई सुबह से। हनुमान चालीसा चल रही है। या क्या तुमको नहीं खिला रहे? डॉल नहीं मिली, डॉल नहीं दी जा रही है तुमको। डिंगी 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 डिंगी। वेटिंग में पैसा वसूल होगा भाई, ऐसे थोड़ी है। डॉल का भी मुंडा अलग किया है, मम्मी इतना खर्चा करके लाई है तो टांगे वागे भी तो तोड़ेगा। पूरा मेकओवर करके देगा, इतना खर्चा किया है मम्मी ने। शर्मा गए तुम? शर्मा जी नहीं हो तुम, चौहान साहब हो। चौहान साहब हो तुम। फिर से चले गए चौहान साहब। गई अब तो मेकओवर होके रहेगा। तुमको नहीं मिल रही है डॉल? तुम्हें भी नहीं दी गई, तुम भी वेटिंग में हो। ये देखो डॉल कैसी पड़ी है, ये देखो। अरे ये तो पूरी टकली होने आई थी, बट उसने ये बाल कैसे किए हैं देखो।
बटुक ने तो टकला किया ही नहीं, इसको आधे वाले आधे किया है। इसको बुजुर्ग बुजुर्ग बना दिया महिला, इसको पूरा गंजा बना था, न्यू फैशन आया है। बटुक बटुक, अरे सुनो, ये पूरी टकली तो की नहीं तुमने, ये तो पूरी टकली होने आई थी। अच्छे से हेयर कट नहीं दिया तुमने, बिगाड़ दिया उसका हेयर कट। अच्छे से कर दो, हेयर स्टाइल सुधार दो, ऐसे नहीं करते हैं। बेचारी बड़े उससे आई थी कि गंजे होना है मेरे को, बटुक अच्छा हेयर कट करके देगा, नहीं करके दोगे उसको अच्छे से, ऐसी आधी गंजी रह जाएगी वो बेचारी। आगे बाल छोड़ दिए तुमने, ऐसी रहेगी वो, नहीं करना काम। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। बट्टू बोल रहा है कर लेना। हेयर कट कराने कोई मत आना हमारे बट्टू के पास, आधा टकला करके छोड़ देता है। ये लोगों को देखो बेचारी का कैसा हेयर स्टाइल कर दिया, बीच में से गंजी हो गई है। उसका पोल खोल दिया, शायद बीच में बाल ही नहीं थे। क्यों बट्टू? चलो बोलो बाय बाय करो।